अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहिरा बेदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक नन्हे मज़दूर शहीद मज़दूर का किस्सा लेकर आई हूँ शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे शराली सदरी व यस्सिर अमरी वहलु लुक्दतु मिल लिसानी यफ़क़हु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा इब्राहिम आयद का हमदु मजीद अल्लाम बारिका मोहम्मद व आला आल मोहम्मदिन कम बारक तला इब्राहिम व इब्राहिम आइंद का हमीद मजीद आ, मैंने मेरा ख़्याल है कि काफ़ी बरस पहले एक मिस्र के बाज़ार में जो ग़ुलामों की फ़रोख्त होती थी ख़रीदो फरोख्त उसके ऊपर एक मज़मून लिखा था आज मुझे वो मज़मून याद आ गया इकबाल मसीह का किस्सा जब मेरी आँखों से गुज़रा आज मैं जैसा कि मैंने पढ़ा है उस पर गूगल पे मैं वैसे ही पेश किए दे रही हूँ पहले मिस्र के बाज़ार का बताऊँ कि क्या होता था वहाँ लोग शहर में एक बाज़ार लगता था ख़ास दिन था महीने में और वहाँ लोग अपने जिगर गोशे लेके खड़े होते थे और उनके दाम लगते थे जो अच्छे हाथ पैर का होता था जो यानी कद कामत के लिहाज से और उस दूसरे लिहाज से उनकी कीमतें लगती थी इसी बाज़ार में हज़रत सलाम भी एक ग़ुलाम के पेश किए गए थे ये किस्सा आपको मालूम होगा यकीनन मालूम होगा आज मुझे वो याद आ गया किस्सा क्यों याद आया क्योंकि यह एक चार साल के नन्हे फरिश्ते की कहानी है इसका नाम था इकबाल मसीह इसके बड़े भाई की शादी पर छः सौ का कर्जा इसके बाप ने मुकामी ताजर से लिया था जो कालीन बाफ़ी का काम होता था जिसके यहाँ वो वक्त पे छः सौ नहीं अदा कर सका तो उसने अपना चार साल का बच्चा उसके पास गिरवी रख दिया वो छः सौ रुपये तो कहाँ अदा हो सकते थे गरीब से बच्चा चार साल से दस साल का हो गया इस नन्हे फरिश्ते को दिन और रात में चौदह घंटे काम करना होता था और जो क्या म की क्या दास्तान बताऊँ वो तो आप खुद ही पढ़ते हैं देखते हैं उजमा है मासूम वो बच्ची है जो अभी रिजवाना है उज़मा को तो मार के फेंक ही दिया था आपको पता है इसको इसको मरने से भी बदतर हालत में फेंक दिया गया रिजवाना को बहरहाल मैं आती हूँ अपने मज़मून की तरफ तो ये इसने क्या किया दस साल की उम्र में ये भाग गया ताजर के पास से ये आम बच्चों से छोटे कद का बच्चा था क्योंकि ज़ाहिर है ना ही से खुराक मिलती थी वैसी जो कि एक अच्छे उसमें मिलनी चाहिए और ना ही खेल कूद का मौका होता था तो ये चार दस साल की उम्र में अपने कद से कहीं छोटा था जब यह भाग गया तो यह पुलिस के हाथ लगा पुलिस ने क्या किया पुलिस तो पुलिस है पाकिस्तान की पुलिस खैर सब नहीं कोई कोई तो हीरे मोती भी हैं पुलिस वालों ने पकड़ के इसे दोबारा ताजर को दे दिया अब फिर काम शुरू हो गया वही चौदह घंटे का इस दफा फिर इसे मौका मिला और ये भाग गया और उसके बाद फिर यह हुआ कि ये बच्चों की एक तंजीम के तंजीम वालों के पास चला गया उस तंजीम वालों ने इसको इसको लिया अपने साथ और उसके बाद इसके इसकी केयर की और फिर क्या हुआ कि ये गया ये अमेरिका आया अमेरिका ने इसे बुलाया अपने पास और लेकिन फिर हुआ ये कि जब अमेरिका से ये उन सन उन्नीस में अपने गांव पहुंचा तो 16 अप्रैल को जब वो साइकिल चला रहा था तो नामालूम अफराद ने फायरिंग करके इस मासूम फरिश्ते की जिंदगी खत्म कर दी ये गुनाह किन लोगों ने किया यह बदतरीन गुनाह यह तो कोई नहीं जानता है लेकिन लोग कहते हैं कि इकबाल को उसी ताजिर ने मार डाला जिसके पास वो बचपन से काम किया करता था क्योंकि इसने जो काम किया वो ये किया के खाली ख़ुद नहीं भागा बल्कि इसने वहाँ पे बैन अवी उस पर ये इसने आवाज़ उठाई कि तीन हज़ार बच्चे ती, मैं तीन हज़ार कह रही हूँ लेकिन इसने बताया कि ला तादाद बच्चे वहाँ पे मजदूरी कर रहे हैं कालीन के कारखानों में कालीन बनाने के कारखानों में नतीजा ये हुआ कि तीन हज़ार बच्चों को इसकी वजह से वो रिहाई मिली अब ज़ाहिर मासूम बच्चे बच्चों के तो लेबर ख़त्म हुई ना तो वो कैसे बर्दाश्त करते उन्होंने फिर ये किया कि मार डाला उसे और इकबाल ने की मौत के बाद क्या हुआ कि कनाडा में फ्री द चिल्ड्रन नामी तंजीम की दागबे डाली गई और इकबाल मसीह शहीद चिल्ड्रेन फाउंडेशन का भी आगाज़ किया गया जो जबरी मजदूरी करने वाले बच्चों को इल्म की रोशनी की तरफ लेके आती है साल 2014 में जब भारतीय शहरी कैलाश सदार्थी को नोबेल इनाम दिया गया तो उन्होंने भी अपने तकरीर में मासूम इकबाल मसीह को खराज अक़ीदत पेश किया तो देखिए ये अब मैं थोड़ा सा अपना तबसरा बता रही हूँ कि पाकिस्तान में किस कदर बदतरीन सूरत हाल है अभी भी है ये बात नहीं है भट्टा मजदूरों को देख लीजिए हज़ारों बच्चे हज़ारों वो बच्चे जो जिनसे अभी अपने चलना फिरना नहीं संभलता है मासूम फरिश्ते वो ईंटें उठा के ढो रहे होते हैं आप देखिए ज़रा कैसी दुनिया है ये कि इस चार दिन की दुनिया में इंसान इतने ख़जाने जमा करता है इतने ख़जाने जमा करता है जुल्म के साथ जबर के साथ और उसको ये नहीं मालूम होता है कि कब उसकी आंख बंद हो जाए कब उसको ख़ुदा के तरफ़ से बुलावा आ जाए नहीं ख़ुदा तो याद ही नहीं होता ना ख़ुदा की जात याद होती तो फिर इंसान फिर ऐसे काम नहीं भी करता है ख़ुद रुक जाता है तो आज इकबाल मसीह को याद रखते हैं पूरी दुनिया में उसका दिन मनाया जाता है उसके नाम की बहुत ज़्यादा पज़ीराई की जाती है और उसके नाम की एक सड़क मौसू की गई है किसी यूरोप के किसी शहर में मुझे इस वक्त उसका नाम नहीं आ रहा है याद मैं आएगा तो फिर मैं आपसे शेयर करूंगी तो अल्लाह ताला हम सबको को तोफ़ी दें कि हम ालिम ना बने इसके साथ इजाज़त चाहूँगी व आखिर अलहमदिल्ला रबीआलमिन वसला तो वसलाम खैर मसलिन वाल तयबी ताहरीन अल्लाह पाक उस मासूम फ़रिश्ते की रूह को अपने जवार रहमत में जगह दे आमीन